हाँ नमस्ते
So, dear participants, I again welcome to all of you for this last session of this STDP. So, I request you that if it is possible for all of you, you can just start your video, and so that this interactive session will be successfully conducted for the feedback and all this. So, those who are who can start, so please start your video so that I can able to watch you, all of you, in this session. And then there is one small presentation we will take first of all, and then at the end then I will explain you to how to appear for online exam, and then after some few feedback then we will end the this session. So I think I just want to know from your side. So first we should take the feedback from the participants, or should I conduct first the PPT session for half an hour, and then so you can type in the chat box either PPT first or feedback first. You can type your option either presentation first and or feedback first. So you can type in the chat box either feedback or गुजराती खाली गुजराती पंजाबी से पंजाबी क्या क्या है इतने में लेंगे इतने के बेटा अंतर प्राइस है इतने में क्या चका दी और दूसरी आदमी के लिए तरफ यही है क्या गुजराती हां बात करूंगा यही है क्या गुजराती का ये कौन सी है? रोटी कौन कौन सी? सो आइदर फीडबैक और पीपीटी. So please type in the chat box either feedback or PPT, and then we will start. So dear participants, now we will talk about this few of the things are important for health and happiness secret. So that was my one of the very interesting topic where I deal with my students and colleague. So here, as you know, that after the COVID-19 vacation rules, we have to take care of the older age people from our home. We have to follow the social distancing and lockdown rules.
Then we have to also adopt some of the Ayurveda practices for increasing our immunity, boosting our immunity. And at the same time, we must act to see that this coronavirus infection should not spread further. And with that way, if it is possible that if we could help someone else who needs the help in some economically help we require or any other type of help we require, so we should help each other. Then we can interact with the good way with our colleagues, and we should respect the doctors, police, nurse, then this solid waste management staff, and all other government organizations, those who are taking care of the people suffering from corona. So in this case, as now after this corona lockdown, many things we have learned. So with this thing, we have to see that we can turn our attitude from negative to positive. हम लोग हमारी सोच को यहाँ पर बदलने के लिए हमें काम करना चाहिए. जैसे कि हम लोग यहाँ कहेंगे कि मैं घर पर अटक गया हूँ, इसके बजाय हम लोग ये कह सकते हैं कि यदि आपके शहर में या कहीं पे लॉकडाउन है तो मैं घर पे सुरक्षित हूँ. इस तरह से मैं सकारात्मक सोच को रखते हुए आगे बढ़ सकता हूँ. सामान खत्म होने पर नया कैसा आएगा इसकी चिंता करने के बजाय हम लोग ऐसा कर सकते हैं कि अभी मेरे पास में जो कुछ सामान उपलब्ध है उसका मैं कई तरीके से अच्छे से उपयोग कर सकता हूँ. उसे कम बचा के मैं किस तरह से बराबर सभी के लिए इस्तेमाल करने की कोशिश कर सकता हूँ. और सरकार किस प्रकार से नियंत्रण करेगी इस डायलमा में पढ़ने के बजाय, इसके बजाय हम लोग ये कर सकते हैं कि मैं खुद पर कैसे नियंत्रण कर सकता हूँ, मेरी फैमिली या मेरे जो फैमिली के ग्रुप है उनमें मैं क्या अवेयरनेस बना सकता हूँ ताकि हम सब लोग मिलके ये सोचे. और जो शटडाउन अभी और फिर से कहा जा रहा है कि कुछ कंट्रीज में अभी नया सेकंड टूर के लिए शटडाउन आने वाला है, तो ये हमें अवॉइड करना है. इसके जगह पे हम लोग जो भी कर सकते हैं उस चीज को यदि सोच के हम लोग आगे बढ़ेंगे तो हम ये सारी चीज को हम लोग पॉजिटिव टर्म में कन्वर्ट कर सकते हैं. और इसी तरह की पॉजिटिव सोच हमें आनी चाहिए. हमारे सामने तो अलग अलग ऐसे संकट आने ही वाले हैं, लेकिन इन संकटों से आगे बढ़ के हमें सोचना चाहिए कि हम लोग क्या कर सकते हैं. और इसके लिए मैं मानता हूँ कि दुनिया में दो प्रोफेशन इंपॉर्टेंट है. जो पहला प्रोफेशन है वो है टीचर का, और दूसरा प्रोफेशन है वो है इंजीनियर का, पर्टिकुलरली सिविल इंजीनियर. क्योंकि कोई फिजिकल चीज यहाँ वर्ल्ड में हमें लानी है तो उसका पूरा जिम्मा होता है सिविल इंजीनियर का. सो इंफ्रास्ट्रक्चरल डेवलपमेंट दैट वॉज काउंटेड बाय सिविल इंजीनियर. और जो थॉट बेसिस पे हमें जो भी कुछ नॉलेज इस दुनिया में लाना है तो वो लाने का काम टीचर कम्युनिटी करती है. और इसीलिए ये दोनों भी चीजें इंपॉर्टेंट है. यदि आप इनमें दोनों में से कुछ भी एक है तो यू शुड सी दैट यू आर इम्पॉर्टेंट पर्सन ऑन द अर्थ. और इसके लिए हमें कुछ चीजें हमें जानना चाहिए एज ए टीचर, एज ए इंजीनियर. वी शुड प्राउड दैट वी मस्ट नो और वी शुड वर्क ऑन अवर सेल्फ फॉर सम ऑफ द थिंग्स. एंड फॉर दैट पर्पज नाउ वी आर इंटरेक्टिंग हियर एंड नाउ वी विल टॉक अबाउट सम ऑफ द लिटिल थिंग्स. एक्चुअली दिस प्रेजेंटेशन वॉज वेरी लॉन्ग, but I will cover it into a very short way. So there are various sources of energy. As you know that there are various sources of energy. So that if you think about that, so all these sources, that is our, हमारी जो breath है, श्वास है हमारी, हम जो नींद लेते हैं, हम जो खाना खाते हैं, और हमारा जो peace of mind है, और एक है हमारा driving force. ये जो चीजें है ये एक्चुअली हमारे सोर्स ऑफ एनर्जी है. जो डेली हम लोग काम कर रहे हैं, या आप लोग यहाँ पर एसटीडीपी अटेंड कर रहे हो, या जो भी आप आपका समय व्यतीत कर रहे हो, या जो भी आपके टास्क, आपकी ड्यूटी जो भी आप कंप्लीट कर रहे हो, इन सब के पीछे ये जो एनर्जी है, ये पांच सोर्सेज एनर्जी के काम करते हैं. तो मैं यहाँ पे पहले चाहूंगा आप सभी लोगों से कि क्या आप सही में इससे आपको लगता है कि इसके अलावा कोई और एनर्जी का सोर्स है हमारे पास में? तो मैं उसके लिए आपके तरफ से पहले यहाँ पर ऑप्शन चाहूंगा कि देर आर अदर एनर्जी सोर्स यू वांट टू से दैट रादर देन दिस फाइव्स, सो यू कैन टाइप इन द चैट बॉक्स. सो ये जो मैं यहाँ पे बात कर रहा हूं ये है हमारे सोर्सेस ऑफ एनर्जी. इन सोर्सेस ऑफ एनर्जी को हम जितना यहाँ पर बनाए रखेंगे
उतना एडवांटेज हमको हमारे जीवन को आगे बढ़ाने के लिए मिलेगा। और ये ऐसी चीजें है सोर्स ऑफ एनर्जी की, ये सारी मुफ्त में हमको मिलती है। जैसा कि श्वास हमको कोई देता नहीं है, हमको जबरदस्ती नहीं, हमको ये फ्री में मिलती है। स्लीप हमको फ्री में मिली है, फूड हमको नेचर से मिल रहा है अपने आप से, पीस ऑफ माइंड ये भी ऑलरेडी हमको ग्रांटेड है, बट हम लोग उसको सस्टेन नहीं रख पा रहे, हमारे लिए आगे नहीं बढ़ा पा रहे, ये अलग बात है उसके लिए। या फिर हमारे साथ में कई सारे लोग ऐसे जुड़े हैं हमारे फैमिली मेंबर्स के, हमारे दोस्त, हमारे टीचर और हमारे कोई कलीग्स, जो हमें अलग अलग कामों के लिए प्रेरणा देते हैं। तो ये सारी चीजें जो है, ये सारी दुनिया की मूल्यवान चीजें है, जो पांच चीजें हमें मिली है जो सोर्स ऑफ एनर्जी है, और ये सारी मुफ्त में हमें मिलती है। तो इन मुफ्त के एनर्जी को इस्तेमाल करने का तरीका यदि हमको सही ढंग से आ गया तो हम खुद को हैप्पी और हेल्दी कर सकते हैं। और ये यदि करना है तो सबसे पहले हमको हमको खुद को फियर फ्री बनाना पड़ेगा। वी हैव टू फील फ्री आउट ऑफ एनी टाइप ऑफ फियर। यदि हम लोग फियर की यहाँ बात करेंगे तो अलग अलग पांच टाइप के फियर दुनिया में होते हैं। पहला फियर है फिजिकल फियर, देन अनदर इज मेंटल फियर, थर्ड इज स्पिरिचुअल फियर, फोर्थ इज सोशल फियर, फिफ्थ इज फाइनेंशियल फियर। तो आपको लगता है कि आपके जिंदगी में कोई भी इस प्रकार का फियर यदि है तो उसका कारण आप यदि बताएंगे यहाँ पर, या बता सकते हैं आप मुझे चैट बॉक्स में, तो आपको पता चलेगा। या आपने यदि सोचा कि मैं लिस्ट कर लूँ ऐसी कि जो मेरे दुख है या जो मेरे प्रॉब्लम है, जो मेरे जो हेल्थ है वो मुझे फिट नहीं लग रही है, तो वो जो सारे कारण होंगे, वो सारे कारण आपको पता चलेंगे कि वो इन्हीं वजह से होंगे। क्योंकि आपके मन में फिजिकल फियर है, यानी कोई भी भौतिक वस्तु के बारे में फियर, या फिर कोई मेंटल फियर है, या फिर स्पिरिचुअल फियर है। तो कई हमारी मान्यताएं हमारे दिमाग में है, कुछ हमारी पुरानी मान्यताओं से आई वाली है चीजें है, उसके वजह से भी हमें कुछ डर लगते हैं, या कुछ हमारे समाज के भी डर है। समाज में हमको अलग अलग इंटरेक्शन हम लोग जो समाज से करते हैं, और जो समाज में हम लोग कोई निगेटिव घटनाएं जब घटती है तो उनका भी डर हमें लगा रहता है। इसी के अलावा ये तो और एक सभी के साथ में डर है कि जो फाइनेंशियल फियर है उसके लिए भी हम लोग हमारे माइंड में, बैक ऑफ माइंड में हमारे स्ट्रगल करते रहते हैं कि मेरे पास में पैसा कैसे आएगा। और इन्हीं के वजह से हमारे ह्यूमन बीइंग की जो हेल्थ है, ये हेल्थ हैम्पर होती है। सो फिजिकल फियर यदि ज्यादा है तो आपकी फिजिकल हेल्थ हैम्पर होगी, यानी हमको आपके अलग अलग प्रकार के जो डिसीजेस है या आपके हेल्थ के प्रॉब्लम है वो होने लगेंगे आपके बॉडी के साथ में। मेंटल फियर यदि है तो हमको हमारे इमोशनल लेवल पे हमारे दिमाग में कोई ना कोई हेल्थ के प्रॉब्लम होने वाले हैं, तो आपका सर दर्द करेगा, माइग्रेन है, या फिर इस प्रकार के अन्य जो बीमारियां है, ये बीमारियां हमें मेंटल फियर के वजह से होंगी। तीसरा है हमारा स्पिरिचुअल फियर। यदि हमारे मन में कुछ ऐसे डर है जो हमारे कल्चर के वजह से आए है, या जो हमारे धर्म के अलग अलग गलत मान्यताओं के वजह से आए है, जो हमारे अंधश्रद्धाओं के वजह से आए है, और उनसे डील करने का तरीका हमको पता नहीं है, तो उसके वजह से हमारी जो एक्शंस है, हमारे जो विचार है, हमारे जो थॉट्स है, उसका भी हमें डर लगता है, और वो कहलाता है स्पिरिचुअल फियर। तो इसके वजह से भी आपकी हेल्थ जो है वो हैम्पर हो रही है। कई सारी हमारी ऐसी मानसिक बीमारियां है जो अलग अलग प्रकार के ये तीनों, मेंटल और स्पिरिचुअल फियर से आती है। और कुछ फिर हमारे समाज ने दिवाली भी है, और कुछ हमारी आर्थिक विवंचनाएं भी है। तो ये जो फियर है इसको यदि आप हटा पाएंगे तो आप सही मायने में हेल्थ और हैप्पीनेस को मिला सकेंगे। और इसके लिए सॉल्यूशन एकदम सिंपल है कि जहां आप लोग बात कर सकते हैं हम लोग यहाँ पर, कि फिजिकल फियर को यदि हटाना है आपको तो आपको योगा और आयुर्वेद का साथ लेना पड़ेगा, एक्सरसाइज आपको करनी पड़ेगी, आयुर्वेदिक की कुछ प्रैक्टिसेस आपको अडॉप्ट करनी पड़ेगी, तब जाके आप फिजिकल फियर से इजाद पा सकते हैं। दूसरा है मेंटल फियर से आपको यदि रिलैक्सेशन मिलाना है खुद को, तो आप लोग म्यूजिकल मेडिटेशंस कर सकते हो, या फिर लाइट म्यूजिक, इंथुजियास्टिक म्यूजिक, इंस्पिरेशनल म्यूजिक। ये म्यूजिक हम लोग जहाँ पर इंस्ट्रूमेंट का ही सिर्फ आवाज होगा, इस प्रकार के म्यूजिक सुन के भी हम लोग हमारे मेंटल फियर को दूर भगा सकते हैं। या फिर हम लोग कुछ देर तक साइलेंस में जाके बैठेंगे नेचर के साथ में, तो भी वहां से हमको भी मेंटल फियर से निजात मिलता है। तीसरा है स्पिरिचुअल फियर। इसके लिए आपको कुछ रीडिंग्स करनी पड़ेंगी, स्पिरिचुअल ई बुक्स आपको पढ़ सकते हैं आप, और जितना आप स्पिरिचुअल लर्निंग करेंगे
आपके जो भी गुरु है या कोई आपके मेंटर है, आपके टीचर्स है, उनसे यदि आप कुछ स्पिरिचुअल डिस्कशन करेंगे तो उसके वजह से आप आपके जो स्पिरिचुअल फियर है वो उसको आप लोग दूर मिटा सकते हो। जो हमारे मन में मान्यताएं है उनके बारे में हम लोग समाज हमारी जो समझ है उसको हम लोग बढ़ा सकते हैं और उसके साथ में हम लोग आगे बढ़ सकते हैं। इससे के अलावा हमको जो सोशल फियर है उससे यदि हमको निजात पाना है तो सबसे बड़ा काम हमको करना पड़ेगा कि हमको पहले खुद के साथ में ऑनेस्ट रहना पड़ेगा। सो ऑनेस्टी इज द बेस्ट पॉलिसी फॉर रिमूविंग द सोशल फियर इन अवर लाइफ। और दूसरा है कि हमें हेल्प और पॉजिटिव कोऑपरेशन करना चाहिए। जितना आप दूसरों लोगों की हेल्प करोगे, जितना आप कोऑपरेटिवनेस रखोगे फैमिली मेंबर में, आपके दोस्तों के साथ में, कॉलेज में, कम्युनिटी में, जॉब साइट पे, ऑर्गेनाइजेशंस में, उतना आपका जो सोशल फियर है वो कम होते जाएगा एंड यू विल बिकम एल्डर इन रियल वे। कि आपको धीरे धीरे हैप्पीनेस और हेल्थ की फीलिंग आना शुरू हो जाएंगी। तो यदि किसी को भी हेल्दी और हैप्पी बनना है तो सबसे पहले आपको ये 5 प्रकार के फियर हटाने के लिए काम करना पड़ेगा। और इसमें का सबसे इंपॉर्टेंट फियर है फाइनेंशियल फियर। फाइनेंशियल फियर का सीधा सीधा मतलब यह है कि यदि आप कंसिस्टेंसी से कोई काम कर सकते हो या आप हार्ड वर्क कर सकते हो तो आप इतना तो पैसा कमा ही सकते हो कि जिससे आप खुद के लिए हेल्थ और हैप्पीनेस मिला सकते हो। लेकिन इसके लिए आपको खुद को जांचना पड़ेगा, आपकी प्रोडक्टिविटी कितनी है, आपका टाइम का यूटिलाइजेशन कैसा है, आप कितना कंसिस्टेंटली पॉजिटिव रह के किसी काम को डील कर सकते हो, किसी भी काम को करने का तरीका आपका, उसमें कितना तन मन और धन आप उसके अंदर डालते हो, इस पे डिपेंड है कि आप किस प्रकार से हम लोग फाइनेंशियल फियर से लड़ सकते हैं। जितना आप खुद को प्रोडक्टिव बनाएंगे, जितना आप समय का इस्तेमाल करके खुद की प्रोडक्टिविटी बढ़ाएंगे तो उतना आपका इनकम जो है वो अलग अच्छी तरह से बना सकते हो, बढ़ा सकते हो। और इस प्रकार से हम लोग यदि ये 5 फियर से यदि डील करेंगे तो ही हम लोग सही मायने में हेल्दी और हैप्पी बन सकते हैं। तो ये मैंने ब्रीफ में आपके सामने रखा। इसके लिए आपको कुछ 5 रूल यदि आपने याद रख लिए तो सबसे पहला रूल है कि खुद को आपको पहले सेल्फ को समझना पड़ेगा और खुद को अनकंडीशनली आपको बिलीव करना पड़ेगा, खुद पे खुद को आपको लव करना पड़ेगा, तब जाके आप थोड़ा सा हैप्पीनेस के ओर बढ़ सकते हो। क्योंकि हम लोग खुद को ही पूरी तरह से प्यार नहीं करते तो हम लोग दूसरे को भी नहीं कर सकते और फिर दूसरे के साथ में हमारी कुछ कंडीशंस वहां पे आ जाती है और वो अनकंडीशनल लव नहीं होने के वजह से फिर हमें हैप्पीनेस नहीं मिल पाता है सही ढंग से। लेकिन यदि हम लोग हमारे रिलेशनशिप में अनकंडीशनल लव का फीलिंग बढ़ाते हैं तो हमें हैप्पीनेस मिलाने के लिए आगे बढ़ सकते हैं हम लोग। दूसरा आपको याद रखना है कि आपको किसी के भी साथ में आप यदि अच्छे ढंग से व्यवहार करेंगे तो भी आप हैप्पी बन सकते हो। हमारे दुखी बनने का कारण ही यह है कि हमने यदि किसी के साथ में गलत व्यवहार किया तो उस गलत व्यवहार के वजह से जो हमारी फीलिंग बनती है वो फीलिंग हमें दुख देती है और हमें हैप्पीनेस से दूर ले जाती है। इसी प्रकार से तीसरा है हमारा कि जी और जीने दो वाला हमें स्वरूप रखना चाहिए। ये दूसरा रूल है कि नो हार्म नो वन। आप जितना किसी के बारे में बदला लेने के बारे में सोचेंगे, किसी को दुख देने के बारे में यदि सोचेंगे तो उसके जो अपोजिट रिएक्शंस और अपोजिट फीलिंग्स है वो आपको तकलीफ देंगे और उसके वजह से फिर आप सही मायने में हैप्पी नहीं हो पाएंगे। चौथा जो रूल मैंने बस आपको पहले भी बताया कि वी हैव टू बी पॉजिटिव। सो दैट इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग रिक्वायर टू स्टार्ट फॉर फीलिंग ऑफ हैप्पीनेस और हेल्थ। यदि आपके पास में पॉजिटिविटी नहीं है तो आपको हर चीज में निगेटिविटी दिखेंगी और निगेटिविटी का यदि आपके ऊपर प्रभाव ज्यादा पड़ गया तो हमको फिर निराशा आ जाएगी, फ्रस्ट्रेशन आएगा, डिस्कशन आएगा, हमें बुरा लगेगा या फिर हम लोग सोच में पड़ जाएंगे और हमारे भविष्य जो है हम अंधकार में दिखना शुरू हो जाएगा। और इन सब से यदि हमको लड़ना है खुद के लिए तो हमें पॉजिटिव ही रहना पड़ेगा, पॉजिटिव एटीट्यूड को हमको बढ़ाना पड़ेगा। और इसी के साथ में फिर दूसरा सबसे इम्पोर्टेंट यह है कि यदि आप ताकतवर है, आपके पास में अच्छे पैसे है या आप कोई चीज के बारे में खुद को सामने आगे वाले के सामने कॉन्फिडेंटली रख पाते हो तो आपको साथ में फॉरगिवनेस का भी एक फीलिंग साथ में रखनी पड़ेगी। आपको लोगों को क्षमा करते आनी चाहिए उनकी गलतियों के लिए और यदि आप उनको क्षमा कर सकेंगे तो इसका सही मायने में आनंद आप ले सकेंगे। आपको एक अच्छी फीलिंग आएगी कि मैंने सामने वाले को माफ कर दिया और उसके वजह से आप में हैप्पीनेस की फीलिंग आना शुरू हो जाएगी। तो ये कुछ शॉर्टकट में मैंने आपको यहाँ पे चीजें समझाई कि 5 रूल्स फॉर हैप्पी लाइफ।
अब ये इसके बारे में यदि हम लोग जाएंगे तो हम लोग इन डेप्थ में यदि इसे समझना चाहेंगे तो हमको ये देखना चाहिए कि व्हाट इज हेल्थ। तो हमारा जो शरीर है ये हमारे पांच तत्वों से बना है, पृथ्वी, आप, तेज, वायु और आकाश। इन पांचों तत्वों में हमारा जो शरीर है ये भौतिक शरीर पृथ्वी तत्व से बना है। हमारी जो ब्लड सर्कुलेशन सिस्टम है ये हमारी आप तत्व से बनी हुई है। इसके अंदर यदि हमारी गड़बड़ी हो जाती है तो हमें फिर अलग अलग प्रकार के वात विकार हो जाते हैं। उसी प्रकार से हमारा जो तेज तत्व है उससे हमारी पाचन संस्था बनती है, जहाँ पे यदि पाचन संस्था में कुछ गड़बड़ हो गई तो हमें पित्त विकार होते हैं। उसके अलावा फिर वायु तत्व से हमारी श्वसन संस्था बनती है, हमारे जो रेस्पिरेशन सिस्टम है इसके अंदर जो गड़बड़ी होती है उसके वजह से कफ विकार हमें हो जाता है। और ये जो विकार यहाँ पे मैंने बताया, वात विकार, पित्त विकार और कफ विकार, इन तीनों के वजह से हमारी हेल्थ जो है वो गड़बड़ होती है या हमारी हेल्थ खराब होती है। अब इसके लिए दो चीजें और है कि ये विकार होने की वजह से हमारा जो भौतिक शरीर है इसमें भी तकलीफ होती है, तो उसके वजह से हमें हेल्थ का फीलिंग नहीं होता। और दूसरा सबसे इम्पोर्टेंट है, जो ये चारों से भी इम्पोर्टेंट है, वो है हमारा आकाश तत्व, जो हमारे विचार ऊर्जा को नियंत्रित करता है। और ये विचार ऊर्जा इतनी बड़ी है कि हमारे विचार यदि अच्छे होंगे तो ही हमें हेल्थ की फीलिंग आएंगी, यदि हमारे विचार अच्छे नहीं होंगे तो हम कभी भी मन से तो हेल्दी बन ही नहीं सकते। हमारी 90% जो बीमारियां है ये आधी मानसिक होती है 90%, तो और सिर्फ 10% ही बीमारियां है कि जो ये तीन विकारों से आती है। तो सबसे पहले हमें काम करना पड़ेगा कि हमारा जो विचार चक्र है, हमारे जो विचार है उसे हम लोग जितना शुद्ध बनाएंगे, उसे हम लोग जितना समझ हमारी उसके बारे में बढ़ाएंगे तो हमारी जो हेल्थ है वो हम लोग अच्छी रख पाएंगे। और इसके लिए फिर हमारे लाइफ में तीन रोल अलग अलग बताए वाले हैं। तो इन योगों के बारे में खुद को आपको एनालिसिस करना पड़ेगा कि आपके जीवन में ये तीन योग कितने पैमाने पे है। आप ज्ञान योगा का इस्तेमाल कितने समय के लिए करते हैं 24 घंटे में, इस प्रकार से एक दिन का हिसाब यदि आपने लगाया तो आप साल भर का हिसाब भी लगा सकते हो, महीने भर का हिसाब भी लगा सकते हो कि मैं जो मेरा दिन का समय है वो समय ज्ञान योगा में कितना बिता रहा हूँ, या मैं कर्म योगा के लिए कितना इस्तेमाल कर रहा हूँ, या फिर भक्ति योगा के लिए मैं कितना इस्तेमाल कर रहा हूँ। और इससे यदि आपने खुद का एनालिसिस कर लिया तो फिर आपको पता चलेगा कि मेरा सही इस्तेमाल टाइम का मैंने कहाँ करना चाहिए, क्योंकि समय सबके पास में एक जैसा ही है। जो भी लोग सक्सेस होने वाले हैं, जो भी लोग हैप्पी है या जो भी लोग हेल्दी है, उनके पास भी उतना ही समय है, हमारे पास भी उतना ही समय है, लेकिन केवल फर्क यहाँ यही है कि हम अपना समय किस चीज में बिता रहे हैं, किस काम के लिए हम हमारा समय जो है वो दे रहे हैं। और ये यदि हमको पता चल गया तो इसके साथ में हमको थोड़ा सा खुद का एनालिसिस करना पड़ेगा, हमको समझना पड़ेगा कि ये जो तीन गुण होते हैं ये हमें हरेक मनुष्य में दिखाई देते हैं, वो फीमेल हो या मेल हो, हर जीवन के पूरे अलग अलग अंगों पे यदि हम लोग देखना चाहेंगे थोड़ा शांति से बैठ के, तो हमको पता चलेगा कि मैं यदि सतोगुणी हूँ या मैं रजोगुणी हूँ या मैं तमोगुणी हूँ, या फिर इन तीनों का अलग अलग कॉम्बिनेशन भी हो सकता है। कोई व्यक्ति ज्यादा सतोगुणी हो सकता है और 10% रजोगुणी और 10% तमोगुणी हो सकता है। एकाधा व्यक्ति 60-70% रजोगुणी हो सकता है और बचे वाले 10-15% में सतोगुण और तमोगुण उसमें हो सकते हैं। तो ये भी हमारे लिए जांचने का विषय है कि मैं मेरे खुद को यदि जांच पाऊं कि वह मैं इन तीनों में से किन गुणों में कितना आगे हूं या कितने पीछे हूं। यदि ये एनालिसिस हम लोग खुद के बारे में यदि कर पाए तो हम लोग जानेंगे कि मेरा स्वरूप क्या है, मेरा व्यक्तित्व क्या है, किन चीजों में मुझे आनंद आ सकता है, किन चीजों से मुझे दूर रहना है, क्योंकि वो मेरा गुण ही नहीं है तो मैं उन चीजों में यदि पढ़ रहा हूं तो फिर उसमें आपको आनंद नहीं आएगा। और ऐसे समझ करके यदि हम लोग हमारी समझ बढ़ाते हैं तो फिर सही मायने में हम लोग आनंद योगों की प्राप्ति कर सकते हैं। और ये आनंद योग को प्राप्त करने के लिए, यानी हैप्पीनेस को प्राप्त करने के लिए, आपको आपके जीवन के जो ये तीन रोल है इनको भी जांचना पड़ेगा और अपने जो जीवन के तीन गुण है उन गुणों के पैमाने पे भी खुद को जांचना होगा। जब इस प्रकार की जांच आपकी हो जाएगी तो आपको पता चलेगा कि सही मायने में मैं क्या कर सकता हूँ। अब इसको यदि आपको ढंग से समझना है तो और कुछ चीजें आपको पता लगनी चाहिए कि जैसे कि आपको ये सब करते समय आपको ध्यान में रखना चाहिए कि मैं अभी किस स्टेज में हूँ, जो मेरी लाइफ की स्टेज है, तो मैं उम्र के 1 से 25 में हूँ या 25 से 50 में हूँ या 51 से 75 में हूँ या 75 से 100 में हूँ, क्योंकि ये चारों इसमें
हमारे 100 साल की जो आयु बताई गई है मनुष्य की, उसके अंदर हमारे अलग अलग स्टेजेस बताई गई है लाइफ की। तो यहाँ पे ये सब बताने का मेरा मायना ये है कि आप जिस स्टेज में है उस स्टेज के काम को यदि करते हो तो आप वैसे ही बाय डिफॉल्ट हैप्पी और हेल्दी रह सकते हो। यानी ब्रह्मचार्य आश्रम यानी 1 से 25 साल तक यदि आपने विद्यार्जन करने के लिए अपना समय बिताया और ब्रह्मचार्य का पालन यदि किया तो आप ये 1 से 25 साल की उम्र में अपने आप से बाय डिफॉल्ट ही ये नेचर का दिया हुआ हमारे पास है कि हम लोग ब्रह्मचार्य आश्रम को पालन करके 1 से 25 साल के बीच में खुद को हेल्दी और हैप्पी रख सकते हैं। दूसरा, यदि आप 25 से 50 साल के बीच में हो तो आपको फिर हमारा पूरा आपका सारा ध्यान गृहस्थाश्रम पे होना चाहिए। किस प्रकार से आप गृहस्थाश्रम को अच्छा बना सकते हो, उसके अंदर राइट अंडरस्टैंडिंग और राइट रिलेशनशिप किस प्रकार से एस्टेब्लिश कर सकते हो, यदि ये आपने समझ लिया तो आप इस उम्र में भी हेल्दी और हैप्पी रह सकते हो। फिर आपको यदि आपकी उम्र 51 से 75 है तो आपको आगे सोचना पड़ेगा कि भाई मैं सन्यास आश्रम के ओर कैसे बढ़ सकता हूँ, इसके लिए मुझे जीवन में कौन से काम छोड़ने चाहिए, कौन से काम नए पकड़ने चाहिए। इसकी यदि जांच हम लोग यदि कर सकेंगे तो हम लोग 51 से 75 की उम्र में भी खुद को हेल्दी और हैप्पी रख सकते हैं। और उसके बाद में आती है चौथी स्टेप, जहाँ पे यदि आप ये देखेंगे कि आपके घर के भी व्यक्ति जो भी है आपकी उम्र से बड़े होंगे, आपके छोटे होंगे, तो आप उनमें से भी देखिए कि उनके जीवन में हेल्थ और हैप्पीनेस नहीं होने का कारण यही है, क्योंकि वो फिलहाल में वर्तमान में रहते हुए ये जो 4 आश्रम बताए गए इसमें से जो करेक्ट रोल उनके लिए है उस रोल में वे काम नहीं कर रहे हैं। यदि कोई सीनियर व्यक्ति है 75 से 100 साल के बीच में और यदि वो वानप्रस्थ आश्रम के लिए जो दिए गए कार्य है उनको ज्यादा नहीं करता है और बाकी कामों में व्यस्त रखता है तो उसकी हेल्थ अपने आप से लॉस हो जाएगी या फिर उसे हैप्पीनेस जो चाहिए वो नहीं मिल पाएगा। तो यहाँ डिटेल में मैं तो सारी चीजें नहीं बताऊंगा, लेकिन हमें इन स्टेजों को भी समझना चाहिए और यह भी एक जरिया है कि हम लोग खुद को हेल्दी और हैप्पी बना सकते हैं। अब इसके लिए जो कुछ डेली शेड्यूल आपने रखना चाहिए वो मैं यहाँ पर शॉर्टकट में आपके सामने रखना चाहूंगा। उसके पहले मैं यहाँ पे जांचना चाहूंगा कि क्या आपको डेली शेड्यूल सुनना है। आप यदि यस कहते हैं ज्यादा से ज्यादा लोग तो मैं यहाँ पर उसको सुनाऊंगा, नहीं तो मैं उसको स्किप करके आगे बढ़ूंगा। सो यू हैव टू टाइप इन द चैट बॉक्स यस और नो। जितने ज्यादा यस होंगे तो मैं उसको चॉइस करूंगा, अदरवाइज मैं स्टॉप करके आगे की स्लाइड्स को स्किप करूंगा। सो ऑल द पार्टिसिपेंट्स यू आर रिक्वेस्टेड टू टाइप यस और नो दैट डू यू वांट टू अंडरस्टैंड द डेली शेड्यूल हाउ वी कैन कीप फॉर अवर सेल्फ फॉर बिकमिंग हेल्दी एंड हैप्पी। सो थैंक यू पार्टिसिपेंट्स, ऑल यू आर सेइंग यस। सो इट इज जस्ट वन ऑफ द सीक्रेट ऑफ माई लाइफ दैट आई फॉलो दैट एवरी डे आई टेक मॉर्निंग अफर्मेशन। मैं सुबह हर दिन उठने के बाद में सुबह मैं प्रार्थना करता हूँ। अब ये सब क्या करना है क्या नहीं करना है इसके बारे में डिटेल हम लोग अभी यहाँ तो डिस्कशन नहीं करेंगे। उसके बाद में मेरी दूसरी एक्टिविटी होती है कि मैं सबसे पहले मैग्नेटिक कॉपर बॉटल में रखा हुआ 1 ग्लास पानी पीता हूँ बिना ब्रश किए। सो दैट विल बी इंक्रीज यूअर इम्यूनिटी। आपकी इम्यूनिटी बूस्ट यदि करना है तो ये सबसे अच्छा तरीका है हमारे पास में कि हमारी जो सलाइवा है वो हमारे डाइजेस्टिव सिस्टम में जानी चाहिए, तो वो सारे वहाँ के जो बैक्टीरिया है वो हमारे डाइजेस्टिव सिस्टम को अपने आप से वहाँ की जो बीमारियां है वो खत्म कर देंगे। उसके बाद में आपको एनर्जाइज रखने के लिए आपको सुबह मॉर्निंग वॉक करना चाहिए, नहीं कुछ तो कम से कम आपने 200-500 कदम यदि आप चल सकते हो सुबह के टाइम में, या नहीं तो आप एक्सरसाइज भी कर सकते हो। उसके बाद में तुरंत आपकी एक्टिविटी चाहिए कि आपने एक आधा छोटा सा 10 मिनट का डिस्कोर्स सुनना चाहिए या कोई बुक आपने पढ़नी चाहिए। तो यहाँ पे उसके बाद में फिर आप लोग यदि एक रूट, मैं तो डेली 1-2 पेजेस हमेशा रोज बुक के पढ़ता हूँ रोज सुबह, तो ऐसे करते करते वो मैंने कई सारी बुक्स अभी पढ़ डाली है बिकॉज ऑफ ओनली डेली शेड्यूल। तो 365 दिन में आप लोग कितने सारे 700 से ज्यादा पेजेस आप साल भर में पढ़ सकते हो, बट यू हैव टू मेक इट डेली हैबिट। उसके बाद में आप ब्रीदिंग एक्सरसाइज यदि करते हो सो दैट विल बी गिव यू अगेन बेनिफिट। उसके बाद में आप लाइट योगा कर सकते हो, ये आपको पॉसिबल है, आपके पास में टाइम है, सो दैट इज ऑल्सो यू हैव टू सी दैट आप सम्यक योगा करोगे, नहीं तो जबरदस्ती कोई तो भी देख के आपके बॉडी को स्ट्रेच करके कोई ज्यादा एक्सर्शन वाला योगा नहीं करना है। योगा का मतलब ही होता है कि जितना हमको जमता है उतना ही योगा हमको करना है, सो सम्यक योगा हमको करने की कोशिश करनी चाहिए। और फिर उसके बाद में यदि आप मॉर्निंग का ब्रेकफास्ट जिसके अंदर स्प्राउट
यानी जो हमारा पानी में भिगोया हुआ जो दालें वगैरह या ऐसी जो हमारी चीजें है उनको हम लोग खा सकते हैं फ्रूट और जूस के साथ में. सो दैट विल गिव यू द प्योर एनर्जी. सो दैट विल ऑल्सो इंटरैक्ट विथ यूर बॉडी और वो आपको एनर्जी भी देगी और हैप्पीनेस भी देगी. उसके बाद में आपको कुछ रूल्स और ध्यान में रखने पड़ेंगे जो मैं फॉलो करता हूँ, जो है कि आपका जो लंच है उसके अंदर 40% कम से कम सलाद होना चाहिए, यानी कच्ची चीजें ज्यादा जितना आप खा सकते हो, और आपकी क्वांटिटी भी जो है वो कम से कम रहनी चाहिए, मीडियम क्वांटिटी होनी चाहिए लंच के टाइम पे. ब्रेकफास्ट आपका हेवी होना चाहिए और लंच आपका मीडियम होना चाहिए, और जो रात का खाना है वो एकदम लाइट होना चाहिए. और हम लोग अभी उल्टा करते हैं इसके, तो इसीलिए हमें सभी को हेल्थ और हैप्पीनेस की प्रॉब्लम है. देन उसके बाद में यदि आप शाम के टाइम पे, इवनिंग के टाइम पे यदि लाइट स्पोर्ट्स यदि कुछ खेल सकते हो, तो यहाँ पर भी हम लोग थोड़ा सा बैडमिंटन या ऐसा कुछ आउटडोर गेम खेल सकते हैं या फिर वॉकिंग कर सकते हैं. देन यू कैन ऑल्सो हैव ए म्यूजिकल मेडिटेशन विद द 5 मिनट और 10 मिनट डिस्कोर्स. अभी तो कई सारे मोबाइल पे एप्स आ गए हैं कि जहाँ पे आप लोग हर दिन 5 या 10 मिनट का म्यूजिकल मेडिटेशन कर सकते हो. अपना जो स्क्रीन टाइम है आपका, उस स्क्रीन टाइम में से यदि आपने टाइम बचाया तो इन सब के लिए आपको टाइम मिल सकता है. और उसके बाद में फिर लाइट डिनर, और ये सारी चीजें होने के बाद में सोने के पहले आपको एक इंस्पिरेशनल और मोटिवेशनल वीडियो देखना चाहिए, ताकि आपको अगले दिन के लिए, मुझे रात को सो के सुबह उठ के और दूसरे दिन के लिए अलग से काम में लगना है, ये जो खुद को इंस्पिरेशन चाहिए उसके लिए आपको ये इंस्पिरेशनल वीडियो देखना चाहिए. तो हम अभी जो हमारे गैजेट्स को इस्तेमाल कर रहे हैं, लैपटॉप और मोबाइल को, उसके अंदर आपका इनिशिएटिव ये चाहिए कि सोने से पहले आप लोग एक इंस्पिरेशनल वीडियो देख के यदि आपके डे को एंड करते हो, और उससे भी अच्छा है कि यदि आपने कोई बुक का रीडिंग का यदि कोई टारगेट डिसाइड किया है तो आप नॉलेज बेस्ड बुक्स को पढ़ सकते हो थोड़ा सा इवनिंग रात के टाइम पे भी, और उसके बाद में फिर आपको स्लीप लेनी है. ये जो स्लीप है ये भी आपको एज के हिसाब से लेनी है. सो इफ यू आर यंगर तो 25 के पहले है तो आपको 8 घंटे की कम से कम नींद लेनी चाहिए. उसके बाद में सेकंड स्टेज यदि है आपकी तो फिर आपको 7 घंटे करनी चाहिए. फिर थर्ड स्टेज यदि आपकी है तो फिर 6 घंटे, और फिर फोर्थ स्टेज है तो आपको 5 घंटे नींद होनी चाहिए. तो मिनिमम 5 घंटे और मैक्सिमम 8 घंटे ये हमारा शेड्यूल है. यदि ये डेली शेड्यूल को आप प्राप्त करते हो तो सही मायने में आप हेल्दी और हैप्पी हो सकते हो. मैं तो कई सारी चीजें इसमें की दिन में करता हूँ, और इसके वजह से मैं खुद को हेल्दी और हैप्पी रख पाता हूँ. इस कोरोना लॉकडाउन में भी सभी प्रकार के फियर को हटा के हमने कई लोगों को हेल्दी और हैप्पी भी बनाया है. कई सारे वर्कशॉप भी मैंने ऑनलाइन कंडक्ट किए है. और ये सारी चीजों के लिए यदि आपको कुछ अलग अलग क्यूरीज आपके मन में आ रही होगी या आपको चाहिए, तो मैं यहाँ पर शॉर्टकट में आपको कुछ चीजें शेयर कर रहा हूँ जो आपको मैं रिकमेंड करूंगा कि ये बुक आपने आपके जिंदगी में हमेशा के लिए पढ़नी ही चाहिए एक बार. सो फर्स्ट जो बुक आपके सामने दिख रही है वो है कर्म का सिद्धांत, थ्योरी ऑफ कर्मा. आप इसको यदि आप समझ गए कि कर्म का, हम लोग कर्म के अधिकारी नहीं है, कर्म का जो फल है ये तय करना हमारे हाथ में नहीं है, और इस कर्म फल को देखते हुए यदि हम लोग कर्म करेंगे तो फिर हम सही मायने में वो कर्म को नहीं कर पाएंगे. लेकिन जो भी फल है उसको, उसका विचार न किए बिना, फल मुझे कुछ भी मिले लेकिन मैं मेरे पूरे तन मन धन से ही मेरा कर्म करूंगा, इस प्रकार का अकर्म यदि हम लोग कर सकते हैं तो सही मायने में हमें आनंद और हैप्पीनेस और हेल्दीनेस मिलता है. तो हेल्दीनेस की फीलिंग आने के लिए सबसे पहले तो आपको पहले हैप्पी होना पड़ेगा. यदि आप हैप्पी होंगे तो ही आपको हेल्दीनेस की जो फीलिंग है उसका आप अनुभव कर पाएंगे. और इसके लिए फिर दूसरी चीज हमको ध्यान में रखनी चाहिए, ये तो मैं मेरे क्लास के 5th क्लास से मैं इसको फॉलो करते आया हूँ, और जो मेरे लिए मेरे जीवन का सबसे बड़ा महत्वपूर्ण एक टर्निंग पॉइंट है कि जब मुझे 5वीं कक्षा में ये पता चला और उसको मैंने जब समझा और मेरे पिताजी से डिस्कशन किया या मेरे टीचर से डिस्कशन किया, जब उन्होंने मुझे ये समझाया ये जो चीज मेरे सामने दिख रही है. तो आपके भी जीवन में जब भी आपको फ्रस्ट्रेशन लगता है, निराशा लगती है, आपको लगता है कि कुछ सब कुछ ठीक नहीं हो रहा है बराबर, और मैं क्या कर रहा हूँ, मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा है, और जब ऐसी डामाडोल परिस्थिति हमारे जीवन में निर्माण होती है, तो मैं तो आपको यही चाहूंगा कि आप सिर्फ जस्ट इसको याद कर लीजिए, तो आपको पता चलेगा कि जो हुआ वो अच्छा हुआ, उसको हमको भूल जाना है. अभी जो होगा वह हो रहा होगा, जो अच्छा ही होगा, जो भी होगा इसके लिए हमें आशावादी रहना है, जो होगा वह भी अच्छा होगा,
इस समझ को लेके हम लोग यदि आगे बढ़ते हैं तो आपके जीवन में अच्छी चीजें होंगी। फिर हमें याद रखना चाहिए कि जो चीजें हमें दुख दे रही है तो हमको याद रखना चाहिए कि तुम्हारा क्या गया जो तुम रोते हो, तुमने क्या लाया था जो तुमने यहाँ पर खो दिया, जो तुमने पैदा किया था जो नष्ट किया। तो हमने तो यहाँ कुछ लाया नहीं, हमने कुछ बनाया नहीं, जो हमारा कुछ भी पहले से है नहीं। तो इस वजह से ऐसी चीजों से हमें थोड़ा सा दुखी होने से बचना चाहिए। सो जो तुमने यहाँ से लिया था वो यहीं पे आपने किसी को दिया और किसी ने यहीं पे वो लिया, तो जो आज तुम्हारा है कल किसी और का था, परसों किसी और का हो जाएगा। और इसी को हमको ध्यान में रखना चाहिए कि यही संसार का नियम है। और इस परिवर्तन को ध्यान में रखते हुए यदि हम लोग जीवन यापन करना सीखते हैं, सो दैट विल बी गिव यू द गुड इनसाइट फॉर मेकिंग यूर सेल्फ हैप्पी एंड देन हेल्दी। सो ये बुक पढ़ने के लिए आप यदि पढ़ सकते हो तो आज हमारे जीवन, हमारे पूरे देश में सभी लोगों पे कहा जा रहा है कि हमें आत्मनिर्भर बनना है, हमें भारत को आगे बढ़ाना है। तो मैं उसके लिए ये बुक रिकमेंड करूंगा कि आप एक बार ग्राम गीता पढ़िए, उसके अंदर की जो राष्ट्रवंदना जो दी है उसे यदि ध्यान में रखते हैं आप, तो आपको पता चलेगा कि हम लोग सही मायने में हमारे गाँव को, हमारे फैमिली मेंबर्स को, हमारे समाज को और इस प्रकार से हमारे राज्य को और हमारे देश को भी हम लोग आत्मनिर्भर बना सकते हैं। तो हमें दूसरे की चिंता नहीं करनी है, हमें दूसरे को बदलना नहीं है, हमको खुद को बदलना है। और खुद को बदलने के लिए हमें हमारी अंडरस्टैंडिंग बढ़ानी है। और हमारी अंडरस्टैंडिंग यदि बढ़ाने के लिए ये चीजें मैं आपको यहाँ रिकमेंड कर रहा हूँ। सो ये ग्राम गीता आपने पढ़नी चाहिए। इसके अलावा जो मैंने बताया कि आपको मॉर्निंग अफर्मेशन लेने चाहिए, यदि वो मॉर्निंग अफर्मेशन आप याद रखना चाहते हो तो यहाँ पर मैंने दिया है कि आई एम द बेस्ट, I can do everything. God is always with me. I am the winner. And today is my day. ये जो 5 sentence है ये हर सुबह आपने उठने के बाद में बोलने चाहिए। तो इस प्रकार से positive affirmations का क्या advantage मिलता है, यदि ये आपको यहाँ पे समझना है तो the power of affirmation ये book मैं आपको recommend करूंगा। ये book यदि आप पढ़ सकते हो तो आपको पता चलेगा कि सुबह रोज सुबह morning में affirmation यानी प्रार्थना करने के वजह से कितने फायदे हमारे जिंदगी में हो सकते हैं। तो ये सारी चीजें आपको धीरे धीरे समझनी पड़ेगी उसके लिए। और यदि आप लोग डीप में जाना चाहते हो, खुद को अंडरस्टैंड करना चाहते हो, तो आपको पावर ऑफ सबकॉन्शियस माइंड को पहचानना पड़ेगा। हमारे जीवन में जो हम लोग बातें कर रहे हैं, काम कर रहे हैं, उसको गवर्न करने के लिए दो प्रकार के माइंड होते हैं। एक होता है हमारा कॉन्शियस माइंड और दूसरा होता है सबकॉन्शियस माइंड। यदि हमको हमारी चेतना ऊर्जा को बढ़ाना है, हमारी चेतना अवस्था को आगे बढ़ाना है, हमको हमारी समझ बढ़ानी है, हमको हमारी अंडरस्टैंडिंग बढ़ानी है किसी भी चीज को समझने की, तो अंडरस्टैंडिंग बढ़ाने के लिए आपके सबकॉन्शियस माइंड का इस्तेमाल कर सकते हो। और इससे आपकी जो दिव्य चेतना आपके जीवन में है, आपके सॉल के तौर पर, उसे आप एनहांस कर सकते हो, उसे आप सुंदर बना सकते हो। और जिसके अनुभूति के वजह से आपके जीवन में हेल्थ और हैप्पीनेस का आपको फीलिंग आना शुरू हो जाएगा। लेकिन इसके लिए आपको आपके विचारों पे काम करना पड़ेगा। और ये विचारों के काम करने के लिए यदि आपको विचार करने के नियम समझना है, विचार हमारे जिंदगी में क्या कर सकते हैं, हमारे जीवन को कैसे टर्न कर सकते हैं, कैसे गलत ले जा सकते हैं, कैसे सही कर सकते हैं, इसके लिए हम लोग हमारे विचारों को कैसे प्रोग्रामिंग कर सकते हैं, ये समझना यदि है तो हमें ये विचार नियम जो बुक है ये हिंदी में और मेरे ख्याल से कम 15 अलग अलग भाषाओं में उपलब्ध है। सो इंग्लिश में भी है, हिंदी में भी है, उर्दू में भी है और अन्य भाषाओं में भी है। ये बुक आप पढ़ सकते हो और आपको इस प्रकार से आपके जीवन में हेल्थ और हैप्पीनेस लाने के लिए हम खुद के विचारों को किस प्रकार से नियंत्रित कर सकते हैं, इसको आपको समझने में आसानी होगी। और यदि आपने ये समझ लिया तो फिर सही मायने में आपको जीवन का सीक्रेट पता चलेगा कि मैं पावर ऑफ पॉजिटिविटी का इस्तेमाल करके किस प्रकार से मेरे जीवन को मैं आनंदी बना सकता हूँ, मेरे जीवन में जो अलग अलग प्रकार के डर है उन सब डर को मैं कैसे नष्ट कर सकता हूँ। और वो डर नष्ट करने के लिए आपको सीक्रेट जो बुक है रांडा बायरन की वो आपको पढ़नी पड़ेगी, तो आपको पता चलेगा कि आप किस प्रकार से आपके विचारों का इस्तेमाल कर सकते हो। और फिर आपको जो जीवन में चाहिए, जो भी आपने डिसाइड किया होगा, जो भी आपका टारगेट होगा, वह टारगेट को यदि आपको प्राप्त करना है तो वो टारगेट को प्राप्त करने के लिए यदि आपका गोल सेट कर लिया, यदि नहीं किया तो आपको गोल सेट करते आना चाहिए और उस गोल को प्राप्त करते आना चाहिए। तो गोल को प्राप्त करना है तो
तो आपको और कई नियम पता करने पड़ेंगे जिसको हम लोग कहेंगे द लॉ ऑफ अट्रैक्शन। तो किसी चीज को हमें यदि आप शिद्दत से चाहते हैं तो सारी कायनात उस चीज को हमको मिलाने के लिए हमारे मदद करने लग जाती है, हमें साथ में जुट जाती है। और ये चीज को कई लोगों ने अनुभव किया है, मेरे पास तो ऐसे कई सारे एग्जाम्पल्स है कि जहाँ पे मैंने इस चीज को रियल में अनुभव किया है, और इसीलिए मैं आपके साथ में शेयर कर रहा हूँ। तो लॉ ऑफ अट्रैक्शन को आप यदि पढ़ेंगे तो आपको ये पता चलेगा कि सही मायने में कायनात सही में हमको किस प्रकार से मदद करती है और कैसे हमारे जीवन में की सिचुएशन बदलती है, और हमारा जो जीवन का उद्देश्य या ध्येय या जो भी हमने गोल सेटिंग किया है उसको यदि हम लोग शिद्दत से यदि काम करने के लिए लग जाते हैं उसके पीछे, तो वो गोल हमारा एक ना एक दिन पूरा होता ही है। लेकिन इस चीज के लिए आपको आपकी जो समझ है उसको बराबर ढालना पड़ेगा। और यदि आप प्रोफेशनल है, यदि आप इंजीनियर है, यदि आप प्रैक्टिशनर है, यदि आप बिजनेसमैन है, यदि आप लोगों से कम्युनिटी में डील करते हो, तो आपको और आगे बढ़ना पड़ेगा। और आपको एक जो बुक यहाँ पर दिख रही है आपको सेवन हैबिट्स फॉर हाईली इफेक्टिव पीपल, इसको भी आपको पढ़नी चाहिए, तभी जाके आप आपके बिजनेस में या आपके प्रोफेशनल जो लाइफ है आपकी एज ए इंजीनियर, एज ए कंसल्टेंट, एज ए टीचर, एज ए डॉक्टर या जो भी प्रोफेशन में आप है अभी, उस प्रोफेशन को आपको एनहांस करना है तो आपने ये स्टीफन कोवी की जो बुक है सेवन हैबिट्स फॉर हाईली इफेक्टिव पीपल ये बिल्कुल आपने जरूर पढ़नी चाहिए। और इसके साथ में यदि आपने हर दिन आपके जीवन में ये पॉजिटिव एटीट्यूड के लिए यदि ये प्रार्थना करना शुरू कर दी, तो सुबह उठने के बाद में यदि आपने कहना शुरू कर दिया कि आई एम द मैग्नेट टू द पॉजिटिव एनर्जी एंड हाई वाइब्स, तो सही ढंग से आपके जीवन में आजू बाजू में जो भी चेतना की ऊर्जा है उसमें से सकारात्मक ऊर्जा आपके जीवन में अपने आना शुरू हो जाएगी। और आपको इसको इसका जो फर्क है वो आपको सही मायने में दिखाई देगा। और ये यदि आप करना शुरू करते हो तो फिर आपको पता चलेगा कि धीरे धीरे आपके जीवन में हेल्थ और हैप्पीनेस आना शुरू हो गया है। लेकिन इसके लिए फिर से आपको और चीज पे थोड़ा ध्यान देना पड़ेगा कि यदि आप इंजीनियरिंग के स्टूडेंट हो या आपने मैथमेटिक्स और इन सब चीजों की पढ़ाई की है, तो हमारे मन में थोड़ा सा एक विचार आता है और फिर हमारे मन में कॉन्फ्लिक्ट होता है कि कुछ चीजें हमारी स्पिरिचुअलिटी की आती है हमारे मन में विचार और कुछ हमारे साइंस के विचार आते हैं, और लॉजिक के वजह से हम लोग हर चीज को जांच नहीं सकते। तो यदि आपको ये भी देखना है कि सही मायने में हेल्दी और हैप्पी होना है तो आपको बैलेंस अप्रोच इस्तेमाल करना पड़ेगा। यदि आप सिर्फ साइंस के पीछे लग गए तो आप इमोशनली कम पड़ जाएंगे, सो यू कैन नॉट बिकम हेल्दी एंड हैप्पी। यदि आप सिर्फ स्पिरिचुअलिटी के आगे पड़ गए तो आपको फिर जो नया फिजिकल वर्ल्ड है, जो चेंजिंग वर्ल्ड है हमारा, जो टेक्नोलॉजी ओरिएंटेड वर्ल्ड है, उसको समझने में आपको प्रॉब्लम होगा, और उसके वजह से फिर आपको सिर्फ स्पिरिचुअलिटी के वजह से आपको जीवन का आनंद नहीं आएगा, आपका जो भौतिक सुख है वो आपको प्राप्त नहीं कर पाएंगे। इसीलिए सिर्फ इमोशनल इंटेलिजेंस से या फिर सिर्फ आपका जो रैशनल इंटेलिजेंस है, आपका जो हमारी जो नॉलेज की जो ताकत है, सिर्फ दोनों से काम होने वाला नहीं है, तो आपको बीच का अप्रोच बना के चलना पड़ेगा। सो आपका जो इंटेलिजेंस है उसको आपको बैलेंस अप्रोच से यदि आप ले जाते हो तभी आपको हेल्थ और हैप्पीनेस का अनुभव आप कर सकते हो। यदि इनमें से किसी भी एक छोर पे आप यदि हो, यदि आप सिर्फ साइंस को मानने वाले हो तो भी आप पूरे मायने में 100% हेल्दी और हैप्पी नहीं बन सकते, या यदि आप सिर्फ स्पिरिचुअलिटी को मानने वाले हो तो भी आप हेल्दी और हैप्पी नहीं बन सकते। तो आपको बैलेंस अप्रोच रखना पड़ेगा, और यही बैलेंस अप्रोच रखने के लिए खुद का नॉलेज, खुद का अंडरस्टैंडिंग हमको बढ़ाना है। और उसके लिए जो मैंने बुक्स आपको बताई उसको यदि आप लोग पढ़ना शुरू करते हो, आपकी अंडरस्टैंडिंग बढ़ाते हो, तो सही मायने में आपको रास्ता मिलेगा। और ये सब करने के लिए यहाँ पर ये की टेकिंग्स है आपके यहाँ पे कि इस सेशन से आपको क्या लेना है, जो ये आखिरी का सेशन एसटीबी हम लोग डिलीवर कर रहे हैं, तो हमको ये सारी चीजें फ्यूचर के लिए याद रखनी है कि मुझे मेरा स्वॉट एनालिसिस करना है, मैं खुद को जानना चाहता हूँ कि मेरे जीवन में स्ट्रेंथ, वीकनेसेस, अपॉर्चुनिटीज और थ्रेट्स क्या क्या है, तो ये आपको करते आना चाहिए। आपको अंडरस्टैंडिंग और हैबिट्स को आपको समझना पड़ेगा। आपका जो सर्कल ऑफ इन्फ्लुएंस है इसको यदि आप पहचान पाते हो तो फिर आपको पता चलेगा कि कहाँ पर मैंने सही ढंग से फोकस करना चाहिए, जी जो चीजें मेरे इन्फ्लुएंस के अंदर है उसको यदि मैं कंट्रोल करके आगे बढ़ सकता हूँ तो मैं मेरे जीवन का विकास कर पाता हूँ। और उसके लिए फिर आपको ब्रेन प्रोग्रामिंग का ट्रेनिंग भी लेना पड़ सकता है, पावर ऑफ सबकॉन्शियस माइंड भी इस्तेमाल करना पड़ सकता है। फिर आपको प्रेजेंट स्थिति में कैसे रखना है खुद को, वर्तमान में कैसे रखे खुद को, इसके बारे में भी आपको थोड़ी सी जानकारी लेनी पड़ेगी। और यदि आप हर चीज में, हर समय पे जो आप काम कर रहे हो उसमें यदि खुद को सही ढंग से ढाल पाते हो, प्रेजेंट मोमेंट में जी सकते हो,
वर्तमान में जीना यदि आपने सीख लिया तो फिर आप आगे जा सकते हो। और इसके लिए फिर आपको जो चीजें करनी है उसके लिए मैंने एक रास्ता यहाँ पर आपको बताया है। इस रास्ते पर यदि आप चलोगे तो मुझे पता है कि आप दिन एक दिन सही में आप हेल्दी और हैप्पी होने के लिए खुद को आगे बढ़ा सकते हो। उसके लिए कुछ यहाँ पर रेफरेंस पॉइंट्स दिए मैंने यहाँ पर कि जो आपके ऊर्जा चक्र है उसके बारे में भी आपको जानकारी होनी चाहिए ताकि आप आपके बॉडी को हेल्दी रख सको। बॉडी को हेल्दी रखने के लिए आपको इन ऊर्जा चक्र पे काम करना पड़ेगा, उसके लिए आपको योगा ध्यान और मेडिटेशन के लिए हेल्प लेनी पड़ेगी। और इसके साथ में सबसे लास्ट में मैं आपको यही बताना चाहूंगा कि चेंज इज द डिफॉल्ट नेचर ऑफ द यूनिवर्स, परिवर्तन ही संसार का नियम है। और ये नियम को ध्यान में रखते हुए हमें ये ध्यान में रखना चाहिए कि आप अभी तक का जो कर रहे थे वही चीजें आप इसके आगे भी करते रहोगे तो अभी तक का आपको जो मिला वही आपको आगे भी मिलने वाला है। रिमेम्बर दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट थिंग दैट व्हाट वी आर डूइंग अप टिल नाउ, इफ वी आर कीप डूइंग सेम थिंग अगेन इन अवर लाइफ देन व्हाट एवर अप टिल नाउ वी हैव रिसीव्ड दैट ओनली वी विल रिसीव इन अवर लाइफ। लेकिन यदि आपको कुछ ज्यादा पाना है, आपको कुछ ज्यादा चाहिए, तो आपको ये ध्यान में रखना पड़ेगा कि जो आपने इसके पहले नहीं किया है वो चीज आपको करनी पड़ेगी। और इसीलिए मैंने आपको ये जो तरीका यहाँ पर बताया कि जो आपको पहले नहीं मिला है वही आपको मिलाना है, और जो आपको नया प्राप्त करना है तो उसके लिए आपको कुछ ना कुछ नई चीजें करनी पड़ेगी। और इसीलिए मैं आपको ये कहना चाहता हूँ कि जो अभी आपने कुछ यहाँ पर चीज सुनी है वह सब चीजें आपके लिए नहीं होंगी तो आप उसको करने की कोशिश कीजिए, प्रयास कीजिए, तो आपको कुछ नया अनुभव होगा आपके जीवन में और फिर आपको खुद को हेल्थ और हैप्पीनेस के लिए आगे बढ़ा सकेंगे। और इसके लिए आपको आपके विचारों पे काम करना चाहिए, आपका एटीट्यूड आपको बदलना है। आप जितने जल्दी इसके ऊपर एक्शन लेंगे उतने जल्दी आपका जो चेंज है वो आपको दिखना शुरू होगा। और इस सेशन के आखिरी में मैं आपको सबको कहना चाहूंगा कि माला फेरत युग गया फिरा ना मन का फेर, तन का मन का छोड़ के मन का फेर। अभी तक का जो भी हो गया उसे हम लोग भूल जाते हैं, जो भी हमने किया उसके लिए हमें कुछ ज्यादा गिला शिकवा नहीं रखना है खुद से भी। लेकिन इसके आगे अभी आपको पता चल गया कि ये कुछ चीजें हमको यहाँ पर समझ में आ गई हो तो उसके बारे में विचार करके हम लोग जीवन में परिवर्तन लाने के लिए सोचेंगे, कुछ नया करने की कोशिश करेंगे। और इस ढंग से यदि हम लोग कर सकते हैं तो सही मायने में हम हमारे जीवन में परिवर्तन ला सकते हैं और खुद को हेल्दी और हैप्पीनेस बनाने के लिए ले जा सकते हैं। तो इस चीज को आपने यहाँ पर सुना उसके लिए मैं आप सभी का धन्यवाद देता हूँ। यहाँ पे अभी मेरा ये जो सेशन है ये ऑफिशियली मैं यहाँ पर एंड कर रहा हूँ। इसके बारे में यदि आपको कुछ क्वेश्चन होंगे तो वो क्वेश्चन आप क्लिक कीजिए और फिर उसके बाद में हम लोग अपना जो फीडबैक और सेशन जो है उसको स्टार्ट करके हम लोग ये मीटिंग को आज एंड करेंगे। सो इफ यू आर हैविंग एनी क्वेश्चन यू कैन जस्ट टाइप इन द चैट बॉक्स और देन वी विल प्रोसीड फॉर द नेक्स्ट प्रोसीडिंग ऑफ दिस सेशन। So you can type your feedback here in the chat box. So if you are any question or query was there that I want to answer, so then you can unmute yourself or you can type in the chat box, or otherwise we will stop for this topic here and the next proceeding of the meeting will be continuing. So dosto yahan pe abhi hamare feedback session ka time ho chuka hai aur yahan pe mera session ka jo topic tha wo maine aapke samne rakha, हेल्थ एंड हैप्पीनेस हम लोग हमारे जीवन में किस प्रकार से ला सकते हैं। तो इस लिसनिंग के लिए मैं आप सबका धन्यवाद देता हूँ और दो चीजें आपको यहाँ पे बताना चाहता हूँ जो आपके स्लाइड पे अभी आपको दिख रही है कि आपको यदि अर्थक्वेक रेजिस्टेंट डिजाइन इसके बारे में यदि ज्यादा और जानकारी चाहिए, आपको इंटरेस्ट है, सो मैं ये चाह रहा हूँ कि इंडियन सोसाइटी फॉर अर्थक्वेक टेक्नोलॉजी इसका हेड ऑफिस है IIT रुड़की में, इसकी जो वेबसाइट है वो है iset.org.in iset.org.in। तो आप लाइफ मेंबर बन सकते हो इंडियन सोसाइटी फॉर अर्थक्वेक टेक्नोलॉजी के। तो लाइफ मेंबर बनने के वजह से आपको अर्थक्वेक रिलेटेड
जो भी रिसेंट एडवांसमेंट है और जो भी वर्कशॉप और सेमिनार हो रहे हैं उसकी जानकारी आपको मिलती रहेगी। और आपका आपने भी जो भी कुछ काम किया है अर्थक्वेक के बारे में, रेजिस्टेंट डिजाइन के बारे में, स्ट्रक्चरल डिजाइन के बारे में, तो उसके लिए भी आप शेयरिंग वगैरह कर सकते हो। सो आई रिक्वेस्ट दैट कि आप इंडियन सोसाइटी फॉर अर्थक्वेक टेक्नोलॉजी की मेंबरशिप लीजिए और वो मेंबरशिप से हम लोग एक साथ में और जुड़े रह सकते हैं। और इसके साथ में ही मैं आपको फिर से यदि कहूंगा कि हम लोग बिकॉज वी आर सिविल इंजीनियर एंड वी आर रिलेटेड टू द कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री, तो हमें कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री में भी क्या रिसेंट एडवांसमेंट हो रहे हैं इसका भी ज्ञान होना चाहिए। तो इसके लिए इंडियन कॉन्क्रीट इंस्टीट्यूट, ये भी नेशनल लेवल की एक ऑर्गेनाइजेशन है, इसके लिए भी आपने लाइफ मेंबरशिप लेनी चाहिए। तो यहाँ पे आपको पूरे जो कॉन्क्रीट वर्ल्ड में के जो भी एक्सपर्ट्स लोग हैं, टेक्निकल एक्सपर्ट प्रोफेशनल्स, इंडस्ट्रियलिस्ट, रिसर्चर्स, ये सारे आपको यहाँ इस प्लेटफॉर्म पे मिलने के लिए आपको उपलब्ध होंगे और यहाँ पे भी हम लोग इंटरेक्ट कर सकते हैं। सो आई रिक्वेस्ट ऑल ऑफ यू दैट कि आपने indianconcreteinstitute.com इस वेबसाइट पे जाके ICI की लाइफ मेंबरशिप भी लेनी चाहिए। मैं तो कई दिनों से, यानी कम से कम 20 सालों से मैं इनका दोनों का लाइफ मेंबरशिप हूँ और वी आर एंजॉइंग द नॉलेज शेयरिंग बाय दिस टू इंस्टीट्यूशंस। सो दैट इज फ्रॉम माय साइड फॉर दिस प्रेजेंटेशन। So there are other topics are there that we can share. So this is my contact number if you can record this. So already it is with you. So we will stop for this session here and now we will move for the feedback session. Feedback session में जाने के पहले मैं यहाँ पर हर एक participant को कहूँगा कि वो लोग यहाँ पर proceed या S करके type करें, ताकि मैं अभी यहाँ पर इम्पोर्टेंट डेमो यहाँ पे देने जा रहा हूँ कि जो हमें ऑनलाइन एग्जाम देनी है इस STDP के लिए, उस ऑनलाइन एग्जाम के लिए रजिस्ट्रेशन कैसे करना है और आपको उसके लिए सर्टिफिकेट वगैरह सभी के लिए ये प्रोसीजर कंपलसरी है। सो इट इज इम्पोर्टेंट दैट यू टाइप यू आर अलर्ट हियर। सो टू शो दैट यू आर अलर्ट हियर इन दिस प्रेजेंटेशन यू हैव टू टाइप यस और प्रोसीड इन द चैट बॉक्स एंड देन आई विल एक्चुअली शेयर यू how you can appear for online exam which will be getting conducted after today evening and tomorrow morning also, and after that the exam link will be get closed. So now Mayank is here, if you can unmute yourself so that whatever I am asking you can tell, so that it will be easy to all of us to understand. Okay, sir. Okay, so my screen is visible to all of you now? Yes, sir. Yes, sir. So okay, you have to visit to the website pvkexams.com, pvkexams.com. So ye वेबसाइट आपको यहाँ पे pvkexams.com ये वेबसाइट पे आपको जाना है। सो आप लोग लॉगिन हो गए इसके ऊपर। अभी आपको यहाँ पे ये जो वेबसाइट दिख रही है यहाँ पे आपको ये अर्थक्वेक फाइनल क्विज ये आपको दिख रहा है। अभी यहाँ पर ये पेड दिख रहा है, आपको यहाँ पर पेमेंट नहीं करना है। ये जब लिंक ऑन हो जाएगी, अभी इसकी लिंक बंद है, ये लिंक जब ऑन हो जाएगी तो ये यहाँ पर ₹0 आ जाएगा और आपको ये फ्री में एग्जाम देनी है STDP के लिए, कोई चार्जेस नहीं है इसके। लेकिन इसकी जो लिंक है ये शाम को 5 बजे शुरू होगी और उसके बाद में आपको अपीयर होना है। अब आप अपीयर कैसे होंगे, तो आपको यहाँ पर ये जो ज्वाइन नाउ की बटन है यहाँ पर क्लिक करना होगा। सो ज्वाइन नाउ पे बटन पे हम लोग क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पर एक स्क्रीन आएगा जहां पे आपको दिख रहा है लॉगिन और रजिस्टर। सो मयंक, आई थिंक इट इज क्लियर टू ऑल नाउ? यस सर। यस सर। सो यू हैव टू क्लिक ऑन रजिस्टर नाउ। तो आपको रजिस्टर पे क्लिक करना है और यहाँ पे इंस्टीट्यूट नेम में आपको सिलेक्ट करना है, एक ही ऑप्शन है यहाँ पर PVKT। उसके बाद में आप यहाँ पे नाम आपका टाइप करेंगे, उसके बाद में आपका यहाँ पर ईमेल आईडी डालेंगे,
ईमेल आईडी करेक्ट टाइप करना है, यदि गलत हो गया तो आपका कम्युनिकेशन होगा नहीं, एग्जाम आपकी होगी नहीं बराबर। सो ईमेल आईडी यहाँ पर टाइप करेंगे, उसके बाद में यहाँ मोबाइल नंबर टाइप करेंगे, उसके बाद में यहाँ सीटी टाइप करेंगे, और सीटी टाइप करने के बाद में यहाँ पर आपको साइन अप करेंगे। तो ये साइन अप करने की वजह से आपका जो ईमेल आईडी है उस पे आपको एक यूजर नेम और पासवर्ड आएगा, तो वो यूजर नेम और पासवर्ड आपको फिर ध्यान में रखना है, या फिर आपके मोबाइल नंबर पे भी एसएमएस आ सकता है, तो आपको ईमेल में या फिर मोबाइल पे चेक करना है आपके ईमेल में जाके, या आप स्पैम फोल्डर में हो सकता है खाते बार, और वहां पे आपको यूजर नेम और पासवर्ड मिलेगा। ये सारी प्रोसेस ऑटोमेटिक है। अब वो यूजर नेम पासवर्ड यदि मिल गया आपको, तो फिर आपको जाना पड़ेगा यहाँ पर लॉग इन में। तो यहाँ लॉग इन में जाके फिर हम लोग यहाँ पे आपका जो भी ईमेल आईडी है आपने और जो भी आपने पासवर्ड बनाया होगा उसको आप क्लिक कर सकते हो। तो ईमेल आईडी आपका यूजर नेम हो जाएगा, पासवर्ड आपने जो भी आपको मिला होगा नंबर में होगा वो, तो वो आपको यहाँ पे डालना है, और यू कैन लॉग इन नाउ। तो आप यहाँ पर लॉग इन हो जाएंगे, तो फिर से वही स्क्रीन दिखेगा आपको अभी, लेकिन यहाँ स्क्रीन पे आपको टेस्ट दिखेगी ऊपर, यहाँ पे अर्थक्वेक फाइनल क्विज, और आपका यहाँ पे लॉग इन ऊपर नाम दिखेगा जो भी नाम से आप लॉग इन हो गए होंगे। तो फिर से आपको ज्वाइन नाउ पे क्लिक करना है, तो ज्वाइन नाउ पे क्लिक करने के बाद में फिर से आपके सामने एग्जाम का स्क्रीन आएगा। तो यहाँ पर अभी आपको ये पेमेंट पूछ रहा है, लेकिन यहाँ पे आपको पेमेंट नहीं देना पड़ेगा, आपको इसको फीस आपकी इसकी नील है, ये आपको अभी दिखेगी नहीं बाद में। मैंने अभी इसका सेटिंग शुरू नहीं किया है, तो अभी यहाँ पर ये पेड मोड में एग्जाम शुरू है। फ्री मोड में एग्जाम शुरू होने के बाद में एग्जाम कैसी रहेगी, तो वो मैं अभी आपको दिखा रहा हूँ यहाँ पर। सो यहाँ पे एक फ्री एग्जाम है, उसको हम लोग स्टार्ट करते हैं। मैं जैसे स्टार्ट बटन पे मैं क्लिक करूंगा, तो आपको जो भी अंदर आपको एक ट्रायल टेस्ट दिखेगी और एक टेस्ट दिखेगी फाइनल टेस्ट। तो ट्रायल टेस्ट जो है वो छोटी टेस्ट है 5 मिनट की, और जो फाइनल टेस्ट है वो बड़ी टेस्ट है, जो फुल टेस्ट रहेगी, जो आपको एक ही बार में दे सकेंगे आप। तो उसके देने के पहले आपको ट्रायल टेस्ट का ट्रायल ले लेना है 5 मिनट का। तो क्वेश्चन के आंसर कैसे देने हैं, क्लिक करने हैं, कहाँ पर कौन से फंक्शन है, ये मैं आपको अभी यहाँ ही दिखा रहा हूँ, तो वो आपको पता चलेगा और फिर आप एग्जाम को दे सकेंगे। तो पहले ट्रायल टेस्ट दे लेना है, उसके बाद में फिर फाइनल टेस्ट देना है। तो आपने टेस्ट के बटन पे क्लिक किया तो आपको ये दिखेगा स्क्रीन, जहाँ पे आपको एग्जाम का नाम अर्थक्वेक रेजिस्टेंट डिजाइन वाला दिखेगा, और यहाँ पर स्टार्ट एग्जाम का बटन दिखेगा, उस पर आपको क्लिक करना है। और स्टार्ट एग्जाम पे क्लिक करने के बाद में आपको फिर यहाँ पर एग्जाम का स्क्रीन आपके सामने थोड़ी देर के बाद में आएगा, डिपेंडिंग अपॉन योर इंटरनेट कनेक्शन। तो अभी यहाँ पर ये स्क्रीन खुल गया है, आपको ये आई हैव रीड एंड एग्री ऑल द इंस्ट्रक्शंस को सिलेक्ट करना है, एंड देन यू कैन क्लिक ऑन द स्टार्ट एग्जाम बटन। तो स्टार्ट एग्जाम बटन पे मैं क्लिक करूंगा तो आपको एग्जाम का स्क्रीन दिखेगा। यहाँ पे आपको नंबर 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ऐसे अलग अलग क्वेश्चन यहाँ पर दिखेंगे। तो 60 क्वेश्चन एग्जाम में रहने वाले हैं, और हर एक का क्वेश्चन का आपको आंसर देना है। जो भी क्वेश्चन क्लिक करेंगे आप, उसके 4 ऑप्शन दिखेंगे। ये जो रेडियो बटन है, रेडियो बटन पे आपको क्लिक करना है आंसर उसका, और यहाँ पर लिखा है 7 नेक्स्ट, तो 7 नेक्स्ट करना है। तो ये क्वेश्चन सॉल्व हो गया आपका। फिर सेकंड क्वेश्चन आ गया आपके सामने, फिर उसको भी सिलेक्ट किया आंसर, फिर आपने 7 नेक्स्ट का। इस प्रकार से आपको यहाँ पर ऊपर में टॉप में इसको स्क्रॉल कर सकते हो आप, और आपको यहाँ पे 60 क्वेश्चन दिखेंगे। जो आखिरी का क्वेश्चन है, समझ लो यहाँ पे 14th नंबर का क्वेश्चन है, तो इसको कोई सेव का बटन रहने वाला नहीं है। तो लेकिन आपने आंसर सबमिट कर दिया तो भी आपका आंसर अपने आप से नोट हो जाएगा बराबर, और फिर दूसरे क्वेश्चन पे आप प्रीवियस बटन पे क्लिक कर दीजिए, या सॉरी नॉट प्रीवियस, 39 क्वेश्चन या आगोदर का कोई भी नया क्वेश्चन ओपन कर लीजिए, तो आपका उसका भी क्वेश्चन का आंसर रजिस्टर हो जाएगा। यहाँ पर आपका टाइमिंग दिखेगा ऊपर, जहाँ पे आपका टाइमिंग जो दिया है आपको 45 मिनट्स, तो वो मिनट्स आपको यहाँ पे कम होते हुए दिखाई देंगे, और आपका नाम भी यहाँ दिखाई देगा, और सबसे आखिरी में सारे क्वेश्चन यदि आपने सॉल्व सबमिट कर दिए तो यहाँ पर क्वेश्चन की लिस्ट भी आपको देख सकते हैं, आप सारे क्वेश्चन एट ए टाइम देख सकते हो आप, या फिर कितने इसके आपने आंसर दिए, कितने क्वेश्चन आपके आंसर देने के रह गए, ये सारा चीज आप यहाँ से देख भी सकते हो। उसके लिए ये ब्लू बटन दिया है क्वेश्चन लिस्ट का, उसका इस्तेमाल हम लोग यहाँ से कर पाएंगे। और
उसके बाद में फिर आपको सबसे आखिरी में ये सारे क्वेश्चंस के आंसर आपने क्लिक कर दिए, सेव एंड नेक्स्ट कर दिया, तो आखिरी सबमिट करने के पहले आपको इंश्योर कर लेना है कि यहाँ पर आपको एक ग्रीन बड़ा प्लस बटन, प्लस का बटन दिख रहा है, देखो राइट साइड में टॉप में आंसर शीट करके लिख के आ रहा है, ग्रीन बटन है प्लस का, उसको मैं क्लिक करूंगा तो आपके सामने यहाँ पर ओएमआर शीट ओपन हो गई है। यानी क्वेश्चन पहले का आंसर आपने दो नंबर का दिया है, सेकंड क्वेश्चन आपने दो दिया है, थर्ड का दिया नहीं है, तो आपको यहाँ पे पूरा चेक कर लेना है पहले कि आपके यहाँ पे जो दिखाई दे रहा है उसके अंदर सारे क्वेश्चन आपने यहाँ पे सॉल्व कर लिए कि नहीं कर लिए। तो जो जो सॉल्व किया आपने वो दिखेंगे और जो बच गए होंगे उसको यहाँ पे सॉल्व कर लीजिए पूरा। तो आपको यहाँ से आंसर शीट भी आप देख सकते हो सबमिट करने के पहले, और फिर आपको ये बंद कर देना है, और देन लास्ट है आपके लिए फिनिश एग्जाम। तो ये फिनिश एग्जाम पे आप क्लिक करेंगे तो आपके आंसर सारे सबमिट हो जाएंगे, और यहाँ पर आपको फिर से एक बार पूछा गया है आर यू श्योर यू वॉन्ट टू फिनिश द एग्जाम, तो आपको प्रोसीड करना है और उसके बाद में आपकी एग्जाम यहाँ पर क्लोज जाएगी। अभी मैं यहाँ पर कैंसिल करता हूँ। तो आपको एक ध्यान में रखना है कि किसी भी बटन पे क्लिक होने के बाद में थोड़ा सा वेट करना है, क्योंकि आप मोबाइल पे यदि करेंगे तो इंटरनेट के स्पीड के वजह से हो सकता है रिस्पांस थोड़ा लेट आए, तो इसलिए थोड़ा वेट करके ही करना है, नहीं तो आप धड़ आगे जाएंगे और फिर एग्जाम खत्म हो गई वगैरह, ऐसा नहीं होना चाहिए। सो यू हैव टू सी दैट फिनिश एग्जाम बटन पे हम लोग पूरा इंश्योर करने के बाद में ही क्लिक करेंगे, और फिर आपको प्रोसीड पे क्लिक करना है, और प्रोसीड पे क्लिक करने के बाद में आपको यहाँ पे फीडबैक भी लिखना है कि आपको ये एग्जाम कैसी लगी, एग्जाम के क्वेश्चंस के बारे में भी आप यहाँ पे लिख सकते हो, या अदरवाइज आपको ओके लिख देना है यहाँ पे, एंड यू हैव टू देन क्लिक ऑन सबमिट बटन। तो सबमिट बटन होके आपकी एग्जाम जो है सबमिट हो जाएगी, और यहाँ पर आप रिजल्ट भी देख सकते हो, लेकिन आपका रिजल्ट अभी आपको दिखेगा नहीं, ये रिजल्ट आपको परसों के बाद में दिखेगा, क्योंकि कल सबकी एग्जाम हो जाएगी, उसके बाद में ही ये रिजल्ट आपको सबको दिखने वाला है। तो रिजल्ट देखने के लिए आप यहाँ से लीव कर सकते हो, और फिर आपका रिजल्ट का पेज जो है वो आपके सामने आएगा। तो इस प्रकार से आपको ऑनलाइन एग्जाम देनी है इस एसटीडीपी के लिए। सारे क्वेश्चंस आपको जो अभी तक का पूछे गए थे वही क्वेश्चन रहने वाले हैं, और इसलिए कुछ नया यहाँ पर रहने वाला नहीं है, सारे क्वेश्चंस आपको पहले से ही पता है, तो उसके हिसाब से आपकी जो एग्जाम होगी वो कंडक्ट होगी। चैट बॉक्स में मुझे यहाँ पर कुछ चीजें दिख रही है, तो मैं क्वेश्चन देख लेता हूँ कुछ यदि होंगे तो। आप मोबाइल पे भी इस एग्जाम को दे सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अशफाक शेख का ये क्वेश्चन था, लिंक फॉर द एग्जाम, ये आपको व्हाट्सएप ग्रुप पे आपको इसका डायरेक्शन जो गाइडलाइंस है जो मैंने अभी आपको यहाँ पर समझाई वो आपको आ जाएगी, उसको पढ़ के आ कर सकते हो एग्जाम को खुद होके। और 5 बजे इसकी जो लिंक है ये आपकी शुरू हो जाएगी। तो यहाँ पे आपको थोड़ा सा एग्जाम खत्म होने के बाद में आपके मेल पे आपको इसका रिजल्ट भी आएगा, आपकी एग्जाम सक्सेसफुली कंप्लीट हो गई उसके लिए भी आपको नोटिफिकेशन आएगा ईमेल पे। तो इस प्रकार से हम लोग ये एग्जाम को आसानी से दे सकते हैं। 5 बजे के बाद में इसकी जो लिंक है वो मैं एक्टिवेट करूंगा, और उसके बाद में आप रजिस्टर करेंगे। अभी आपको रजिस्टर करके भले ही आप रख सकते हो, लेकिन आप लॉगिन करोगे तो आपको अभी पेमेंट देना पड़ेगा, तो वो अभी हमको नहीं करना है। तो लिंक जब ओपन हो जाएगी 5 बजे के बाद में फ्री एग्जाम के लिए, तो उसके बाद में ही आपको अपीयर होना है। और आज अभी सुबह शाम को 5 बजे से लेकर तो सुबह मॉर्निंग 9 बजे तक आपको एग्जाम कंप्लीट करनी है आपकी। तो सभी लोगों की एग्जाम कंप्लीट हो जाएगी, और उसके बाद में ही आपका सर्टिफिकेशन का जो भी प्रोसेस है वो कंप्लीट होगा। जो लोग एग्जाम नहीं देंगे उनको सर्टिफिकेट नहीं मिलेगा। इट इज मैंडेटरी टू अपीयर फॉर ऑनलाइन एग्जाम। सो ये सारी चीजें मैंने आपको बता दी। अभी आपको कुछ डाउट हो तो आप मुझे यहाँ पर बता सकते हो, और उसके बाद में फिर मैं ये डेमो यहाँ पर समाप्त करूंगा। सो यू कैन आस्क इफ यू आर एनी डिफिकल्टी। ये एग्जाम आज ही है, आज आप शाम को 5 बजे के बाद में दे सकते हैं चाहे तो, और हमने समय रखा है कि कल सुबह भी दे सकते हो मॉर्निंग तक का, 9 बजे के पहले तक। एग्जाम टाइम आपके अपने आप से चूज करना है, आपको रजिस्टर करना है पहले, उसके बाद में फिर लॉगिन करना है, और लॉगिन करके जो टाइमिंग है 45 मिनट का टाइमिंग रहेगा, उसमें आपको सारे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन सॉल्व करने हैं।
Proctor test. Yes. 45 minutes, 60 questions. All they are objective. So, after attending the exam, how we will get the certificate? सर्टिफिकेट जो है वो आपको मैंने इसके पहले भी गाइडलाइन भेजी है मेल पे. सर्टिफिकेट आपको 10 दिनों के भीतर मिलेगा, क्योंकि अभी हमको कल से सारे अटेंडेंस सब लोगों के ट्रैक करने हैं, और उसके बाद में ऑनलाइन एग्जाम का रिजल्ट भी आपका डिक्लेयर करना है. उसके बाद में जो टॉप सक्सेसफुल कैंडिडेट होंगे, जो पूरे क्राइटेरिया को पूरा करेंगे, उन लोगों को सर्टिफिकेट 100% मिलेगा. AICTE स्पॉन्सर्ड STDP का सर्टिफिकेट आपको मिलेगा. और यदि हम लोग कोई लोग हो सकता है क्राइटेरिया में नहीं भी बैठे, तो हम लोग हमारे तरफ से देखेंगे कि आपको भी सर्टिफिकेट देने की पूरी कोशिश हम लोग करेंगे. बट वी हैव टू फर्स्ट प्रिपेयर द डॉक्यूमेंट फॉर अटेंडेंस एंड रिजल्ट एंड ऑल दिस. सर्टिफिकेट आपको इंडिविजुअली सिंगल सिंगल मेल किए जाएंगे, तो आपको सभी को ईमेल से आपको सर्टिफिकेट मिलेगा. इसके पहले आपको मैंने सभी चीजें ईमेल पे कन्वे की है, उसी ईमेल से आपको सारी चीजें सर्टिफिकेट पे आएगी. आपको ये ध्यान रखना चाहिए कि आज का जो फीडबैक फॉर्म है, वो फीडबैक फॉर्म में आपका जो सर्टिफिकेट, आपका जो नाम है, वो आपने यदि बराबर टाइप किया है तो वही नाम आपका सर्टिफिकेट पे आएगा. सो आपने रजिस्ट्रेशन करते समय यदि सही नाम दिया होगा, तो उस नाम के हिसाब से आपका सर्टिफिकेट जनरेट होगा. सो इफ एनीथिंग अगेन इफ यू वांट टू आस्क, देन यू कैन आस्क. अदरवाइज आई विल स्टॉप दिस शेयरिंग. सो आई थिंक दिस इज फ्रॉम माय साइड एज ए हेड ऑफ द डिपार्टमेंट एंड कोऑर्डिनेटर ऑफ दिस STDP. Along with my co-colleague Sarang Dhawde sir and my faculty team. So all other teams, they are also working for preparing the questions on the daily schedule and sharing the link and then invitation and all other work. So all that team, I thanks to all that team member also. And I also thanks to all the participants for being with us with this session. And now the important last few minutes are there, so there we have to. I want to listen from your side, not instead of chat box, but I request all of you that one by one you unmute yourself and say few words for the as a feedback of this STDP. Recording of all sessions will be sent to you by email. आपको एक पूरा चार्ट मिलेगा. उस चार्ट में सारे सेशंस के टाइमिंग, उसका एक्सपर्ट कौन है और उसका टॉपिक क्या था और उसकी YouTube की लिंक क्या रहेगी, इस प्रकार से उसका एक चार्ट रहेगा और वो चार्ट आपको ईमेल से मिलेगा. सो यू कैन वॉच ऑल दिस सेशंस अगेन ऑन माय YouTube चैनल. सो देर इज नो प्रॉब्लम दैट यू विल ऑल गेट हेल्प ऑफ दिस. सो आई थिंक नितिन भेके सर इज देयर. सो आई आस्क यू टू अनम्यूट एंड यू कैन शेयर यूर फीडबैक रिगार्डिंग दिस STDP. प्लीज. Hello sir, you can start your video also. All I request to all the participants that it is better that at the last day you share your video also, so that we can interact with each other with this last session of the STDP. Sir, can you yes, you are audible. Yes Nitin sir, you are audible, please. Yes sir, today's session is also very nice sir. Thank you. This type of program is in future is needed for each and every person or every engineer. Yes sir. So there are again in every month I have now planned this type of online session, but they will be for 3 days because it is very troublesome for the few people to arrange for 1 week. But 3 days online sessions will be there on the various civil engineering topics. So that now I will send you, because all of your email address is with me. So I will send you the invitation and then you can join and together we can make the difference for civil engineering industry. Yes, sir. Thank you, sir. Thank you. Akshay. Hi, sir.
Yes, please, Sayed sir, Sayed Sood. Yes, sir, this session was very beneficial for field as well as civil engineering. So, very thankful to you and all your teams. Thank you, thank you. Welcome, sir, welcome. Akshay Tawre. Good afternoon, sir. Myself, Akshaya Tawre. Yeah, I am from Pune. Sorry, ma'am. I am from Pune. First of all, I would like to thank Professor Ram Meghe College of Engineering, Badnera, for arranging such a wonderful one-week AICT-sponsored computational intelligence in earthquake-resistant design topic, which is very, very likeful topic of mine. Thank you so much for this valuable STTP. I really enjoyed it and learned a lot from it. I would really like to thank each and every eminent speaker. Each of them had vast resource of knowledge and have shared it unconditionally. It was a refreshing session in this pandemic situation. Many new concepts and some untold concepts were easily and in very simple language they were explained. I would like to specially thank Mr. Vijay Khose sir, Dr. Patul ma'am, Dr. Ingle sir, Dr. Harkud, both Dr. Gupta's, Dr. Jaiswal, Pajgade sir, Vankhade sir, Dhavde sir, Ali sir, Vaidya, Engineer Vaidya and Dr. Mohite sir. Once again, thank you everyone. And a special thank to you, Professor Khandwe sir, the coordinator of this team. And thanks to your complete team also for arranging such a flawless management of this STTP. Thank you, sir. Ma'am. Thank you. This STTP have not only covered theoretical aspects, but have given a very good practical touch by giving hands-on on softwares and clearing each and every doubt of each and every participant. That's thank a very you. Good initiative which has been done. Thank you, sir. Ma'am. Thank you. Because most of the time they are saying that send the email, we'll solve it through email. But it has been observed here that none of the eminent speaker have left it on the email. They tried to clear each and every doubt of every participant. Yes, yes. That was very thank nice. You. Thank very you. Very nice feedback given by Akshaya Madam. Thank you, ma'am. Surely I will like to attend many such sessions in future also. Yes, thank yes. Thank you, sir. So those who can share their email ID if they are not already forwarded to me, but actually I think I have email ID of all the participants. But if you are anybody is not in that communication, so you can just type email here also so that I will get it recorded. And YouTube channel link. So all these sessions, they will be not public to the all the people. But all these videos links will be shared with you. So with that link, you can watch all these sessions again and again as and when you require. And so that it will be a good learning from all of this STDP session. So any other participants, they can again express their feedback here. So I invite anybody again, they can unmute yourself and start your video and you can share your feedback here. Karthikeya sir. So I think thanks to all the participants, Nilesh Khairna sir, Sayed Sood, Akib Hassan, Mayank Agrawal, Rajesh Jadhav, Aditya Naik, Bismi KS, Asmita Gode, Akshaya Tawre, Pandit Pawar, Karthikeya sir, Dalvi Suhel, Altaf Sheikh, Nitin Bheke, Prakash Kumar, Mahesh Pawar, Toshmi Pachpande, and Akshay Akash Aglawe. So thank you for being with us. And I really thanks from my bottom of my heart that you guys make this STDP wonderful, because without your presence, it is not possible for us to make this STDP better. Though that I feel that there should be a more participant, because
The same HTTP I have conducted for two times before this HTTP. But there are 250 participants live. They are for the first HTTP. And in next HTTP, more than 160 participants are there. They are interacting on all the 7 days. But it could not happen that in this time, many people, they are joined, but they have not attended the sessions. But it is good experience for myself also. In this time of pandemic, we could make our time a little bit productive. And you have given me the chance to make my time productive and to learn something with you also. So thank you and goodbye from my side, from our whole organizing team of Department of Civil Engineering, Professor Ram Meghi College of Engineering and Management, Badnera. I thanks to all my management, VYWS management and principal sir for giving us this opportunity to conduct this type of STDP. And I also thanks to AICT for giving us this sanction for organizing this sponsored program on computational intelligence and architecture system design. So thank you once again to all and thanks and goodbye here. After some few minutes now, we will stop here and other communication will be on WhatsApp group for the test and other activities will be completed by email. Thank you. Thank you so much, sir. Thank you. Mm-hmm. Mm-hmm.